मुझे तुमसे प्यार नहीं है तो ऐसा क्यों कि हर वक्त मैं तुम्हारे फोन का इंतजार करता हूं? क्यों आजकल हमेशा गुस्से में रहता हूं, झगड़ा करता हूं, अकेले रोता हूं और हर जगह तुम्हें ढूंढता हूं? क्यों मेरे हाथ हमेशा तुम्हारे हाथों को ढूंढते हैं? क्यों हर वक्त यहां एक डर सा होता है?